प्यारे बच्चों, देखो रेड वेलवेट केक। रेड वेलवेट केक को हिंदी में रेड वेलवेट केक कहते हैं। ये बहुत सॉफ्ट और स्वादिष्ट होता है। प्यारे बच्चों, देखो पाइनएप्पल केक। पाइनएप्पल केक को हिंदी में अनानास केक कहते हैं। ये खट्टा मीठा होता है। ये है अनानास केक। प्यारे बच्चों, देखो चॉकलेट ट्रफल केक। चॉकलेट ट्रफल केक को हिंदी में चॉकलेट ट्रफल केक कहते हैं। ये बहुत रिच और क्रीमी होता है। प्यारे बच्चों, देखो वेनिला केक। वेनिला केक को हिंदी में वैनिला केक कहते हैं। ये हल्का और मुलायम होता है। ये है वेनिला केक। प्यारे बच्चों, देखो ब्लैक फॉरेस्ट केक। ब्लैक फॉरेस्ट केक को हिंदी में ब्लैक फॉरेस्ट केक कहते हैं। इसमें चॉकलेट और क्रीम होती है। फॉरेस्ट केक। प्यारे बच्चों, देखो बटरस्कॉच केक। बटरस्कॉच केक को हिंदी में बटरस्कॉच केक कहते हैं। इसमें कुरकुरे टुकड़े होते हैं। ये है बटरस्कॉच केक। प्यारे बच्चों, देखो स्ट्रॉबेरी केक। स्ट्रॉबेरी केक को हिंदी में स्ट्रॉबेरी केक कहते हैं। ये गुलाबी और मीठा होता है। ये है स्ट्रॉबेरी केक। प्यारे बच्चों, देखो रेनबो केक। रेनबो केक को हिंदी में रेनबो केक कहते हैं। इसमें कई रंग होते हैं। ये है रेनबो केक। प्यारे बच्चों, देखो फ्रूट केक। फ्रूट केक को हिंदी में फ्रूट केक कहते हैं। इसमें अलग अलग फल होते हैं। ये है फ्रूट केक। प्यारे बच्चों, देखो कॉफी केक। कॉफी केक को हिंदी में कॉफी केक कहते हैं। इसमें कॉफी का स्वाद होता ये है। है कॉफी केक। प्यारे बच्चों, देखो कैरेट केक। कैरेट केक को हिंदी में गाजर केक कहते हैं। यह नरम और मीठा होता है। ये है गाजर केक। प्यारे बच्चों, देखो मैंगो केक। मैंगो केक को हिंदी में आम केक कहते हैं। ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। ये है आम केक। प्यारे बच्चों, देखो ब्लूबेरी केक। ब्लूबेरी केक को हिंदी में ब्लूबेरी केक कहते हैं। इसका स्वाद हल्का खट्टा होता ये है। है ब्लूबेरी केक। प्यारे बच्चों, देखो ओरियो केक। ओरियो केक को हिंदी में ओरियो केक कहते हैं। इसमें बिस्कुट का स्वाद होता ये है। ओरियो केक। प्यारे बच्चों, देखो किट कैट केक। किट कैट केक को हिंदी में किट कैट केक कहते हैं। ये चॉकलेट से सजा होता है। ये है किट किट केक। प्यारे बच्चों, देखो कपकेक। कपकेक को हिंदी में कप केक कहते हैं। ये छोटा और प्यारा केक होता है। ये है कप केक। प्यारे बच्चों, देखो प्लम केक। प्लम केक को हिंदी में प्लम केक कहते हैं। ये सूखे फलों से बनता है। ये है प्लम केक। प्यारे बच्चों, देखो चीज केक। चीज केक को हिंदी में चीज केक कहते हैं। ये बहुत क्रीमी होता है। ये है चीज केक। प्यारे बच्चों, देखो फॉन्डेंट केक। फॉन्डेंट केक को हिंदी में फॉन्डेंट केक कहते हैं। इस पर सुंदर डिजाइन बने होते हैं। ये है फॉन्डेंट केक। प्यारे बच्चों, देखो व्हाइट फॉरेस्ट केक। व्हाइट फॉरेस्ट केक को हिंदी में व्हाइट फॉरेस्ट केक कहते हैं। यह सफेद क्रीम से बनता है। फॉरेस्ट केक। प्यारे बच्चों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।